दुनिया के ये झरने इतने ऊंचे हैं कि बादल भी इनके बीच में फंस जाते हैं। एंजल फॉल्स वेनेजुएला 3212 फीट। ये दुनिया का सबसे ऊंचा वाटरफॉल है। इतना ऊंचा कि पानी नीचे आने से पहले हवा में मिस्ट बन जाता है। टुगेला फॉल्स साउथ अफ्रीका 3110 फीट। ये 5 लेयर्स में गिरता है। ऊपर से देखने पर लगता है जैसे कोई नदी आसमान से लटक रही हो। रेस हरमनास पेरू 2999 फीट। घने अमेज़न जंगल के अंदर छुपा है। इतना रिमोट कि बहुत कम लोग इसे असल में देख पाए हैं। ओलो उपेना फॉल्स हवाई 2953 फीट। ये सीधे समुद्र के किनारे एक वर्टिकल क्लिफ से गिरता है। दुनिया का सबसे पतला और ऊंचा कोस्टल वाटरफॉल यम्बिला फॉल्स पेरू 2938 फीट। यहाँ पानी इतनी स्मूथ स्ट्रीम में गिरता है कि दूर से ऐसा लगता है जैसे बादल खुद नीचे उतर रहे हो। दुनिया के सबसे खूबसूरत वाटरफॉल्स इस सीरीज का अगला वीडियो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि वो वीडियो मिस ना हो जाए।